Namaskar and very good afternoon, dear students and learners. I am Kusum Prasad and you all are watching us on eVidya channel number 10. And this session is for mathematics and for class 10 students. And today we are going to understand chapter quadratic equations part 2. And to explain this chapter, our today's expert is Ms. Savita Garg ma'am. Welcome ma'am, aapka bahut bahut swagat, namaskar. जी नमस्कार कुसुम जी और हमारे दर्शकों को भी नमस्कार. मैम इज एकेडमिक कोऑर्डिनेटर गीता निकेतन आवासीय विद्यालय सलारपुर रोड कुरुक्षेत्र से है मैम. सो मैम विल टेल यू अबाउट दिस चैप्टर एंड वेयर यू कैन सेंड योर फीडबैक. वी विल टेल यू अबाउट द वेरियस मीडियम. यू कैन कॉन्टैक्ट अस थ्रू अवर फोन नंबर दैट इज 8800440559. And you can also email us on our email ID that is dth.class10@ciet.nic.in. And before we begin this session, we want to share our important message related to G20. We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism. India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or the world is one family. Now we move to our expert Savita ma'am. Yes ma'am, let's begin today's mathematics session. जी बिल्कुल कुसुम जी. सो एज यू हैव टोल्ड दैट आवर टॉपिक फॉर टुडे इट इज क्वाड्रेटिक इक्वेशंस एंड दिस टॉपिक इज रिलेटेड टू द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10. डियर स्टूडेंट्स वी ऑलरेडी हैव कवर्ड पार्ट 1 ऑफ द टॉपिक एंड टुडे वी आर गोइंग टू लर्न मोर अबाउट द सेम. सो द वेरी फर्स्ट लेट अस वंस रिकॉल दैट व्हाट डू वी मीन बाय क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो एनी इक्वेशन और आई मस्ट से दैट यू ऑल हैव अ नॉलेज ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. हमें पता है कि किस तरह के पॉलिनोमियल को हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोलते हैं. और अगर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हमारे पास है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को इक्वेट अगर आप कर देते हैं टू अ जीरो, देन इट बिकम्स अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. एज वी कैन सी हियर दैट इट इज मेंशन दैट ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल्स जीरो, where a, b and c all are the real numbers and a is not equals to 0, then such type of equation is known as a quadratic equation. And if we talk about ki kis tarah se hum kisi bhi quadratic equation ko solve kar sakte hain, to humne discuss kiya tha ki kisi bhi quadratic equation ko solve karne ke liye basically there are three methods. And out of these three methods, the very first method is factorization method, and then we have discussed about the completing the square method, and then we have discussed about quadratic formula. Basically, factorization method ki help se humne bahut se questions solve kiye the in our session 1 and 2, and today we are going to learn more about completing the square method and quadratic formula. Basically, completing the square method is now has been deducted from NCERT books, but we need to learn how to calculate, how to derive the quadratic formula by using this method. Only that we will learn today. And roots of equation that we know already, that agar hum baat karte hain ki x is equal to alpha is a root of the quadratic equation ax square plus bx plus c is equal to 0, where a is not equals to 0, then x is equal to alpha सेटिस्फाइज द इक्वेशन. कहने का मतलब है कि अगर हम x के प्लेस पर अल्फा पुट करते हैं एंड वी आर गेटिंग a अल्फा स्क्वायर प्लस b अल्फा प्लस c इक्वल्स टू जीरो, यानी x के प्लेस पर अल्फा पुट करने पर अगर हमें कंप्लीट लेफ्ट हैंड एंड राइट हैंड साइड इक्वल मिल जाती है, सॉल्यूशन ऑफ लेफ्ट हैंड साइड भी जीरो के इक्वल आ जाता है, देन वी विल से दैट यस x इज इक्वल टू अल्फा इज अ रूट ऑफ गिवन इक्वेशन. सो लेट अस सॉल्व one or two questions related to the same. Here the question is find the values of p and q. Hame do values calculate karni hai. The first is the value of p and then the value of q, for which x equals 3/4 and x equals -2 are the roots of given quadratic equation, which is px square plus qx plus -6.
हमें गिवन है और हम जानते भी हैं कि अगर हमारी इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बेसिकली देयर विल बी एट मोस्ट टू जीरोस और टू रूट्स. हियर दीज आर गिवन टू बी एक्स इक्वल्स 3/4. यानी अगर हम एक्स इक्वल्स 3/4 पुट करते हैं अपनी इक्वेशन में, लेट अस एज्यूम दिस टू बी इक्वेशन नंबर फर्स्ट, देन यू आर गेटिंग दैट पी इंटू 3/4 होल स्क्वायर प्लस क्यू इंटू 2/3/4 माइनस 6 इक्वल्स टू 0. फ्रॉम हियर इट कैन बी री रिटन एज 9/16 पी प्लस 3/4 इंटू क्यू नेगेटिव 6 इक्वल्स टू 0. और हम और सिंप्लीफाई करने पर कह सकते हैं दैट 9p प्लस 12q माइनस 16 टाइम्स 6 इज 96 इज इक्वल टू 0. दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन फ्रेम इन द फॉर्म ऑफ द वैल्यूज पी एंड क्यू. एंड वी हैव बीन गिवन दैट x इज इक्वल टू नेगेटिव 2 इज अनदर रूट ऑफ द सेम इक्वेशन. यानी x इक्वल्स नेगेटिव 2 पुट करने पर भी हमारे पास बिल्कुल सेम वैल्यू आ रही है. That means this complete is equal to 0 and hence 4p minus 2q minus 6 is equal to 0. So this is, let us suppose this to be equation number 2nd and this to be equation number 3rd. Dear viewers, जैसा कि हम पहले भी बात करते हैं कि class 10th के topics, अगर आप algebra के अंदर पढ़ रहे हैं, जैसे हमने आज अभी polynomial को भी discuss किया और आपके सामने अभी आप देख सकते हैं equation number 2nd and equation number 3rd, both of these are linear equations and these are linear equations in two variables. So linear equations को solve करना हम already सीख चुके हैं. अभी इन दोनों equations को you will solve by any of the methods which you have learned and you will be able to find the values of p and q. It is totally upon you कि आप substitution method से इन्हें solve करना चाहते हैं या फिर आप elimination method से अपनी equations को solve करते हैं. So now let us proceed ahead. दिस क्वेश्चन इज अगेन कि हमें डिटरमाइन करना है कि जो दो वैल्यूज गिवन हैं, क्या ये दोनों वैल्यूज सॉल्यूशंस और रूट्स ऑफ आर गिवन इक्वेशन हैं या फिर नहीं है. तो हम अगर यहाँ पर चेक करते हैं, द वेरी फर्स्ट वैल्यू गिवन टू अस इज एक्स इक्वल्स ए अपॉन बी. अगर मुझे चेक करना है कि ये मेरी इक्वेशन का सॉल्यूशन है या नहीं, तो उसके लिए सिंपली हम अपनी पूरी इक्वेशन में x के प्लेस पर क्या पुट करेंगे, द सेम वैल्यू, दैट इज a अपॉन बी. सो इट विल बिकम ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, द सेम इक्वेशन वी आर राइटिंग डाउन, माइनस 3abx प्लस 2b स्क्वायर इक्वल्स टू 0. लेट अस पुट द वैल्यू ऑफ x. सो वी आर एबल टू गेट a square into a square divided by b square minus 3ab into a upon b plus double of b square equals to 0. And on solving the same, हम देख सकते हैं यहाँ b and b are cancelable. So we are able to get a raised to the power 4 divided by b square negative 3 times of a square positive twice b square equals 0. लेफ्ट हैंड साइड पर अगर आप फर्दर बी स्क्वायर को एलसीएम भी ले लेते हैं, तब भी ये क्लियरली विजिबल है कि किसी भी तरह से हमारी लेफ्ट हैंड साइड जीरो को इक्वेट नहीं कर सकती. दिस वैल्यू इज नॉट जीरो, दिस इज समथिंग एल्स एन दैट. तो हम क्या बोलेंगे, देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू ए अपॉन बी इज नॉट अ सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशन. और अगर सॉल्व करने पर आपकी लेफ्ट एंड राइट हैंड बोथ ऑफ द साइड तक बिकम्स इक्वल, 0 equals to 0 अगर आ जाता है, in that case only you will say yes this value is the solution of given equation. जैसे कि अगर आप x के place पर put करते हैं b upon a, let us change the color and discuss the same. In the same equation, if we are writing in place of x b square upon a square, this is x square. आपने x के place पर b upon a put किया, so you are able to get b square upon a square. माइनस 3ab इंटू बी अपॉन ए प्लस डबल ऑफ बी स्क्वायर. एज अ रिजल्ट वी आर एबल टू गेट बी स्क्वायर माइनस 3 टाइम्स ऑफ बी स्क्वायर प्लस डबल बी स्क्वायर. तो हम क्लियरली देख सकते हैं दैट 3b स्क्वायर एंड नेगेटिव 3b स्क्वायर, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, दैट विल बिकम 0. योर राइट हैंड साइड इज ऑल्सो 0. देयरफॉर दिस पर्टिकुलर वैल्यू इज अ सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशन. अभी हम डिस्कस करते हैं एक डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन. एंड आपको क्वेश्चन देखने में लग रहा है कि ये
टॉप पर तो लिखा है सॉल्व द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशन, लेकिन अभी देखने में ये इक्वेशन जो है वो क्वाड्रेटिक हमें फील नहीं हो रही। तो देखते हैं कि किस तरह से इस टाइप की कोई भी इक्वेशन को हम सॉल्व कर पाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस टेक ऑल द वैल्यूज इन विच द वेरिएबल दैट मीन्स एक्स इज देयर टुवर्ड्स द लेफ्ट हैंड साइड, यानी ये 1/x जो वैल्यू थी हमने इसे लेफ्ट हैंड साइड पर ड्रैग किया एंड वी कैन री राइट इट एज 1/x विद नेगेटिव साइन। और अगर हम एलसीएम लेते हैं सो वी कैन सी x इंटू ए प्लस बी प्लस एक्स एंड एट द न्यूमरेटर अकॉर्डिंगली द वैल्यूज विल बी देयर एंड लेफ्ट हैंड साइड पर जैसे आपने एलसीएम लिया ऐसे ही राइट हैंड साइड पर ए बी इज द एलसीएम एंड आफ्टर दिस क्लियरली these two values can be cancelled. Negative sign can be considered to be common from both of the terms at the numerator and the denominator is having x into a plus b plus x. It is equals to a plus b or b plus a since we know that commutative property due to which a plus b equals to b plus a. So a plus b, a plus b again same. And the next step for the same question that will be equals 1/ab. अगर आप यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों वैल्यूज को तो हम देख सकते हैं कि हमारी जो इक्वेशन थी दैट कैन बी कन्वर्टेड टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन और हमारे पास अभी आ रहा है एक्स स्क्वायर प्लस ए एक्स प्लस बी एक्स प्लस ए बी इक्वल्स जीरो। और जैसे ही हम ये इक्वेशन लिखते हैं हमें फैक्टराइजेशन मेथड जैसा अभी तक हमने सीखा हुआ है ड्यू टू विच हम देख सकते हैं मिडल टर्म को ऑलरेडी स्प्लिट करके लिखा गया है। इट कैन बी री रिटन एज एक्स इंटू एक्स प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस बी इक्वल्स टू जीरो ड्यू टू विच एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी इक्वल्स टू जीरो एंड ईजीली हम निकाल सकते हैं बोथ ऑफ द रूट्स ऑफ दिस इक्वेशन। अभी सीखते हैं कि किस तरह से कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड की हेल्प से हम डिराइव कर सकते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। सो लेट अस लर्न दिस इज अ जनरल क्वाड्रेटिक इक्वेशन और ये मस्ट है कि हम यहाँ पर मेंशन करें दैट ए इज नॉट इक्वल्स टू जीरो क्योंकि अगर हम ए इज नॉट इक्वल्स टू जीरो मेंशन नहीं करते तो एक कंडीशन ऐसी भी हो सकती है कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट जीरो हो जाए और अगर एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट जीरो हो जाएगा इन दैट केस द इक्वेशन विल बी लीनियर नॉट क्वाड्रेटिक। सो लेट अस प्रोसीड अहेड द वेरी फर्स्ट स्टेप फॉर द सेम विल बी हम देखेंगे कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट क्या है एंड वी विल ट्राई कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट वन बन जाए। सो कंप्लीट इक्वेशन को अगर आप ए कॉन्स्टेंट से डिवाइड कर देते हैं तो क्लियरली कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर विल बिकम वन and we are able to rewrite it or the same equation as x square plus bx upon a plus c upon a equals to 0. Alright, जैसा कि method के name से ही clear है completing the square तो हमें यहाँ पर something perfect square whole square की form में change करना है। So for that what I am doing, this is x square और जो हमारी कांस्टेंट वैल्यू है दैट मीन्स नेगेटिव सी अपॉन ए वी हैव टेकन दैट टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड। अभी आप देखिए मान लीजिए मैं आपसे पूछती हूँ कि व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर ए प्लस बी होल स्क्वायर सो इजीली यू विल से दैट इट इज ए स्क्वायर पॉजिटिव टू ए बी पॉजिटिव बी स्क्वायर। सो बाय कंपेयरिंग विद द सेम फॉर्मूला वी डू हैव हियर एक्स स्क्वायर वी डू हैव हियर टू ए बी दैट मीन्स बी एक्स अपॉन ए x square is representing this a square and 2ab is given by bx upon a. Only missing thing is positive b square. So, आप mathematics में अपने आप से कहीं से भी positive b square आपका मन करे और आप लिख दें ऐसा नहीं होता। अगर आप something positive b square type left hand side पर add करना चाहते हैं so the same value will also be added towards your right hand side. So, देखते हैं किस चीज का स्क्वायर हम ऐड कर पाते हैं। आप अपनी फॉर्मूला को अगर देखते हैं दिस इज ए स्क्वायर प्लस टू ए बी और टू ए बी की हेल्प से ही हमें समझ आएगा कि ये बी स्क्वायर कैसे फ्रेम कर सकते हैं। दिस इज टू ए बी बेसिकली ए स्क्वायर वॉज ऑलरेडी देयर फॉर ए को हम छोड़ देते हैं और ए के कॉफिशियंट को पिकअप करते हैं। ए का कॉफिशियंट है टू बी। अगर हम ए के कॉफिशियंट को जैसा कि यहाँ एक्स स्क्वायर ऑलरेडी था एक्स के कॉफिशियंट को
टू से डिवाइड करें और उसका स्क्वायर कर देते हैं, तो यही वो वैल्यू है जो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए रिक्वायर्ड है। सो हमें क्या करना है, x के कॉफिशियंट को फ्रॉम आर क्वेश्चन वी विल डिवाइड दैट बाय टू और उसका स्क्वायर ही हमें बोथ ऑफ द साइड्स ऐड करना है। दैट मींस क्या ऐड कर रहे हैं हम, b अपॉन 2a होल स्क्वायर। और बोथ ऑफ द साइड्स क्यों ऐड करना है, क्योंकि अगर दो चीजें ऑलरेडी इक्वल हैं, मान लीजिए हम इजी सा एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पर 4 इज इक्वल टू 4 है, आपका मन किया आपने 2 ऐड कर दिया लेफ्ट हैंड साइड पर, बट अगर आप राइट हैंड साइड पर ऐड नहीं करेंगे, अभी जो इक्वेशन है दिस इज अ फॉल्स और रॉन्ग स्टेटमेंट। तो अपनी इक्वेशन की बैलेंसिंग करने के लिए दोनों साइड पर आपको सेम चीज ऐड करनी है, और वो क्या आपने ऐड किया, दिस इज b अपॉन 2a होल स्क्वायर एंड b अपॉन 2a होल स्क्वायर। अभी हमारी लेफ्ट हैंड साइड इज क्लियर दैट इट इज a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab, जिसे आप इजीली दोबारा लिख सकते हैं a प्लस b, a इज गिवन बाय x हियर एंड b इज b अपॉन 2a होल स्क्वायर इज इक्वल टू नेगेटिव सी अपॉन ए, एंड राइट हैंड साइड पर हम ओपन कर सकते हैं इस ब्रैकेट को एंड वी आर एबल टू गेट बी स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4a स्क्वायर। सो लेट अस प्रोसीड अहेड। अभी तक हमने जितना डिस्कस किया, सिंपली लेट अस डिस्कस ऑल द 3 स्टेप्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव ट्राई कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशियंट है वो 1 हो जाए। आफ्टर दैट कॉन्स्टेंट टर्म हैज बीन टेकन टूवर्ड्स राइट हैंड साइड, और फिर हमने होल स्क्वायर बनाने के लिए एक्स के कॉफिशियंट को डिवाइड करके 2 से उसके स्क्वायर को बोथ साइड्स ऐड किया। दैट्स द ओनली कॉन्सेप्ट जो अभी तक समझने की जरूरत थी। इसके बाद आप देखिए किस तरह से क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बहुत ईजिली हमारे सामने होगा। इट इज 4a स्क्वायर कैन बी टेकन एज एलसीएम। हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ से वैल्यू ऑफ एक्स कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, एंड दिस इज नेगेटिव 4ac, क्योंकि c का डिनोमिनेटर a ऑलरेडी था और एलसीएम 4a स्क्वायर है, दैट्स वाई दिस विल रिमेन ओनली b स्क्वायर, बिकॉज b स्क्वायर का डिनोमिनेटर ही 4a स्क्वायर है, वही आपका एलसीएम है। सो यहां से हम जो नेक्स्ट वैल्यू लिख सकते हैं, वी कैन रीराइट इट एज पॉजिटिव नेगेटिव अंडर रूट ऑफ b स्क्वायर माइनस 4ac होल डिवाइडेड बाई 4a स्क्वायर। एज अ रिजल्ट हम कह सकते हैं दैट एक्स इज नेगेटिव बी अपॉन 2a पॉजिटिव नेगेटिव अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac एंड योर डिनोमिनेटर इज 2a, स्क्वायर रूट ऑफ 4 इज 2 एंड स्क्वायर रूट ऑफ a स्क्वायर इज a। ऑलराइट, अभी जो दो टर्म्स हमारे सामने हैं, द फर्स्ट टर्म हियर इज नेगेटिव बी अपॉन 2a, द डिनोमिनेटर इज 2a, एंड फॉर द सेकेंड टर्म ऑल्सो द डिनोमिनेटर इज 2a। सो बेसिकली हम यहां से एलसीएम ले सकते हैं एंड वी आर एबल टू से दैट एक्स इज इक्वल टू नेगेटिव बी पॉजिटिव नेगेटिव अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac होल डिवाइडेड बाय 2a। और ये जो हमारे सामने एक नया फॉर्मूला निकल कर आता है, पर्टिकुलरली दिस कंप्लीट, दिस फॉर्मूला इज नॉन एज द क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का एप्लीकेशन पार्ट तो हम सीखेंगे ही, और ये भी हमने सीखा कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला डेवलप कैसे होता है। सो दिस इज एक्स इक्वल्स नेगेटिव बी पॉजिटिव नेगेटिव अंडर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस 4ac होल डिवाइड बाय 2a। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला इक्वेशन इज सेम, सो द फॉर्मूला इज सेम। और आप एक चीज कर सकते हैं, देयर इज अ डिस्क्रिमिनेंट डी नोन एज बी स्क्वायर माइनस 4ac, तो अगर आप अपने फॉर्मूला को रीराइट करते हैं, नेगेटिव बी पॉजिटिव नेगेटिव डी वेयर द वैल्यू ऑफ डी इज द सेम होल डिवाइड बाय 2a, और आप यहाँ से ये भी कह सकते हैं कि एक्स की दो पॉसिबल वैल्यूज, टू पॉसिबल रूट्स ऑफ द इक्वेशन हो सकते हैं, द फर्स्ट इज दिस एंड द सेकेंड इज दिस। पॉजिटिव नेगेटिव साइन का मतलब ही यही है कि दो रूट्स पॉसिबल हैं, जिनमें से एक पर पॉजिटिव रूट डी और सेकंड के लिए नेगेटिव रूट डी हम डिराइव अभी कर पाए हैं फ्रॉम दिस फॉर्मूला। जी मैम, जब आप जी बिल्कुल मैम, तो हमें ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मिला और हम क्वेश्चन भी फटाफट देख लेते हैं, क्योंकि जी बताइए मैम।
सो इट इज सॉल्व द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशन बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला. इक्वेशन हमने लिखी नहीं है, लेट अस राइट एनी इक्वेशन. लेट इट बी 3x² माइनस 7x प्लस 4 इज इक्वल टू 0. और ट्राई करते हैं कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला की हेल्प से हम कैसे अपने रूट्स निकाल पाएंगे. अगर जनरल इक्वेशन से आपने कंपेयर किया तो आपके पास ए बी और सी तीनों वैल्यूज हैं, देन बी स्क्वायर माइनस 4ac कैलकुलेट करने पर वी कैन से दैट दिस इज 49 माइनस 16 टाइम्स 3. सो द वैल्यू ऑफ डी इज 1. डी की वैल्यू जैसे ही 1 आप निकाल चुके हैं डियर व्यूअर्स, देन जस्ट अप्लाई द फॉर्मूला जो हमने अभी सीखा है एंड यू विल बी देयर विद योर आंसर. नेगेटिव बी ध्यान रखेंगे, बी के पास जो साइन है वो हमें भूलना नहीं है. पॉजिटिव नेगेटिव अंडर 1 होल डिवाइड बाय 2a. फ्रॉम हियर 7 पॉजिटिव नेगेटिव 1, क्योंकि 1 का स्क्वायर रूट 1 होता है, होल डिवाइड बाय 6. एंड फ्रॉम हियर बोथ ऑफ द जीरोज आर देयर विद अस. द फर्स्ट इज 8 अपॉन 6 एंड द सेकेंड वन इज 6 अपॉन 6. जी मैम. जी तो एक स्टेटमेंट क्वेश्चन क्या हम डिस्कस कर सकते हैं मैम? ये नेक्स्ट सेशन में कर लेंगे डिस्कस, क्योंकि मैम इट्स टाइम टू रैप अप द सेशन. मैम हमें उम्मीद है कि आपने जो भी इक्वेशन सॉल्व करके सिखा बताए हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को, उनको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और हमने फॉर्मूला भी निकाला और वो अप्लाई कर सकते हैं इसको. और मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया. जी कुसुम जी, धन्यवाद. जी धन्यवाद मैम. डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. और जाने से पहले हम बताना चाहेंगे एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन. एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स फॉर 2023-24 आर अवेलेबल थ्रू आउट द कंट्री एंड दीज टेक्स्ट बुक्स मे बी परचेज डायरेक्टली फ्रॉम द एनसीईआरटी सेल काउंटर्स लोकेटेड एट न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु एंड कोलकाता. And these sale counters will be functional on all the days included gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online from our website ncrtbooks.gov.in, and these books will be delivered at your doorstep without any delivery charges. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download it for free from Diksha e-Parshala website and mobile app. So dear students, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. और इसी के साथ हमारा आज का ये मैथमेटिक्स का सत्र ही संपन्न होता है. लेकिन आप बने रहिए ए विद्या चैनल पर, क्योंकि अभी बहुत सारे रोचक और ज्ञानवर्धक सत्र मौजूद हैं. और ये जानने के लिए कि हमारा अगला सत्र कौन सा होगा, आपको जुड़े रहना है ई विद्या चैनल से. और हमें दीजिए इजाज़त. नमस्कार.